जैसे ही दूसरा गियर डाल रहा था चैन में से आवाज़ आने लग गया। मैं कहा चलो दिखाई देता हूँ। तो भाई ने बताया कि चैन ढीला है, टाइट करना पड़ेगा। मैं कहा कर दो भाई। तो भाई ठीक कर रहे हैं। तो ये क्या लिखा है भाई? अच्छा, तेल लाए हैं भाई डालने के लिए चैन में।